अलकुम वेलकम टू तो माई चैनल शानदार जायका विद अलीशा आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मीठे की रेसिपी बहुत टेस्टी बनकर तैयार होता है मैंगो मिश्ती दही और फ्लेवर्ड मिल योग भी बोल सकते हैं इसको आप बाज़ार से ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव मिलता है और इसमें जो है केमिकल भी शामिल होते हैं तो आप इसमें घर में बना के आपके बच्चों को भी दें इंशाल्लाह उनको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा इसके लिए मैंने जो है वो मैंगो लिए हैं मैंने जो है अनवर रठोर लिया है तो आपके पास जो भी अवेलेबल हो इसका जो जायका होता है वो बहुत ज़्यादा अच्छा होता है मीठा होता है ये फ्लेवर इसका बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है तो इनको हम छील लेंगे छीलने लें के बाद इनको हम मोटे मोटे या ब्रिक ब्रिक जैसे भी आपको क्यूब्स में काट लेना है इसको क्योंकि हमने इसकी प्यूरी ही बनानी है तो अच्छे से इस छिलके है वो रिमूव करके तो हम इसको जो है काट लेंगे उसके बाद हम इसको प्यूरी में ग्राइंडर में शामिल कर देंगे ग्राइंडर चार में तो अच्छे से इसका जो पल्प उतारेंगे हम ये जो है आप देख लीजिएगा जो आपके आम हो वो मीठे हो खटे ना हो तो उसे नहीं तो ये ठीक नहीं बनेगा आपका टेस्ट में फ़र्क आ जाएगा इसकी मैंने देखे ब्लेंडर में शामिल करके जो है प्यूरी बना ली इसमें कुछ मैंने अभी शामिल नहीं किया कोई चीज़ बस इसका ये प्लेन है तो अब इसमें मैं जो है योगट शामिल कर दूंगी ये घर का बना हुआ योगिट है अगर आप बाज़ार से लेकर आएँ तो उसको कुछ पानी उसका जो है निकाल लीजिएगा तो घर में तो बेस्ट है अगर घर का बना हुआ है तो उसको आप गाढ़ा गाढ़ा जो है इसमें शामिल करके प्यूरी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम इसके बाद मैंने जो है इसमें मैंने इसमें स्टीविया शामिल की है आप इसमें वन फोर्थ कप जो है वो चीनी शामिल कर सकते हैं क्योंकि ये आम भी जो है मीठे हैं तो इसके बाद मैंने जो है वो मिल्क लिया इसको हल्का सा नीम कर लूंगी। गरम कर लूँगी ज़्यादा गर्म भी ना हो ठंडा भी ना हो तो हल्का सा गुनगुना सा करना है इसको तो इसको गर्म करने के बाद मैं इसमें शामिल कर दूंगी जो प्यूरी बनाई है इसको अच्छे से हम जो है मिक्स करेंगे लम्ज ना रहे ताकि वो नहीं तो जो है वो मैंगो जो है कहीं कहीं नज़र आएगा येलो येलो सा इक्वली जो है हम इसको फेंट लेंगे अच्छे से अगर आपको इसका कलर डार्क चाहिए तो इसमें आप कलर थोड़ा सा शामिल कर दें या फ्लेवर स्ट्रॉन्ग चाहिए तो मैंगो एसेंस वग़ैरह शामिल कर सकते हैं इसमें तो जायका बढ़ जाएगा आपके पास अगर इसको मिट्टी का बर्तन हो तो एक बड़े में इसको शामिल कर दीजिएगा मेरे पास दो छोटी कटोरियाँ थी मिट्टी की और साथ में दूसरा जो है शीशे के बाउल में भी शामिल कर दिया इसको तो इसको शामिल करके मैं एक घंटा तकरीबन इसको जो है बाहर रखूँगी फिर उसके बाद फ्रीज़र में ठंडा करके हम सर्व करेंगे नीचे से मैंने अच्छे से योगर्ट लगा लिया ताकि ये जो है दही हमारा जल्दी से जम जाए इसको तकरीबन डेढ़ घंटा या एक घंटा आप बाहर रखेंगे टेम्परेचर पे तो रूम टेम्परेचर पे तो ये जम जाएगा गर्मी का सीज़न है तो उसके बाद हम इसको जो है वो फ्रीज़र में ठंडा करके अच्छे से फ्लेवर योगर्ट को जो है इस्तेमाल करेंगे कोई इसमें जो है आर्टिफिशियल चीज़ वगैरह शामिल नहीं किए देसी तरीके से जो बनाया हमने तो बहुत ज़्यादा मजे का लगता है आप इसमें से कुछ जो प्यूरी जो हमने बनाई थी उसको रख लीजिएगा ऊपर गार्निश करने के लिए बहुत टेस्टी बनकर तैयार होता है और हाँ अगर मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ अगर आपको ये जल्दी इसका फ्लेवर ये इसको जल्दी खाना है तो इसको ओवन में कुछ देर रख दीजिएगा वन सेकेंड एक मिनट ओवन में माइक्रोवेव में रखना है उसके बाद और इसको फ्रीज़र में रख देगा तो ये बेहतरीन जो है हमारा योग तैयार हो जाएगा नहीं तो आप इसको स्टीम भी कर सकती हैं उसे भी ये पंद्रह मिनट में जो है वो तैयार हो जाएगा लेकिन मैंने इसको रूम टेम्परेचर पर ही जमाने के बाद फ्रीज करके ठंडा करके सर्व किया बहुत टेस्टी बनकर तैयार हुआ था आपको आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा वीडियो को लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा अल्लाह हाफिज़